हेलो एवरीवन, प्रेज द लॉर्ड। आप सबको जय मसीह की। शालोम टू एवरीवन, अ बिग गॉड ब्लेस यू। सबको जय मसीह की। और मैं कहना चाहूँगी, इट्स बीन लॉन्ग टाइम दैट वी मेट। आई वॉज लॉन्गिंग टू मीट ऑल ऑफ यू, बट सर्कमस्टांसेस डिड नॉट अलाउ मी टू मीट यू। यानी काफ़ी समय से मैं मिलना चाह रही थी सबसे और वर्ड ऑफ गॉड शेयर करना चाह रही थी, लेकिन परिस्थितियाँ कुछ ऐसी हुई कि हमारा सामना नहीं हुआ। बट टुडे आई एम बैक हियर टू शेयर द वर्ड ऑफ गॉड। And today we are going to talk about a topic which is known as the God of Restoration. आज हम बात करेंगे गॉड के बारे में कि हमारा परमेश्वर हमें स्थापित करने वाला परमेश्वर है, यानी हमें पुनर्स्थापित करने वाला परमेश्वर है। Today's verse has been taken from the book of Joel, chapter 2, verse 25. आज हम योएल की बुक से पढ़ेंगे chapter 2, verse 25, जहाँ लिखा है, I will restore you the years that the swarming locust has eaten. यानी जो तुम्हारे साल टिड्डियों ने बर्बाद किए हैं वो मैं तुम्हें लौटाने वाला हूँ। ऐसा परमेश्वर कहते हैं कि जो हमारे साल बर्बाद हुए हैं, जो साल हमने बर्बादी के देखे हैं, जहाँ कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ, हमें कोई ब्लेसिंग नहीं मिली, जहाँ सब कुछ खत्म हो गया, वो सब परमेश्वर हमें डबल मेशर्स में लौटाने वाला है। ऐसा प्रॉमिस उन्होंने योएल की बुक में किया है, चैप्टर 2 वर्स 25 में। Whatever the enemy has stolen, God is going to restore to us. यानी जो कुछ शैतान ने, हमारे दुश्मन ने हमसे चुराया है, वो परमेश्वर हमें वापस लौटाने वाले हैं। यहाँ मुझे याद आती है एक कैरेक्टर की जो बाइबल में दिया है, जो है जोब का, यानी अयूब के बारे में, जो कि ओल्ड टेस्टमेंट में दिया है। देयर वाज अ मैन इन द बाइबल, हिज नेम वाज जोब। एक कैरेक्टर था जिसका नाम अयूब था। ही वॉज अ वेरी गॉड फेयरिंग पर्सन। वो परमेश्वर को मानने वाला व्यक्ति था, बहुत धर्मी था। नाउ वन डे ही लॉस्ट एवरीथिंग। एक दिन उसके पास खबर आती है कि उसके सारे एनिमल्स मर गए। फिर थोड़ी देर बाद खबर आती है कि उसके सारे सर्वेंट्स मर गए। देन हिज चिल्ड्रन वर पार्टिंग टुगेदर। उसके जो बच्चे होते हैं वो पार्टी कर रहे होते हैं, उनका हाउस कोलैप्स होता है, गिर जाता है और उसके सारे बच्चे मर जाते हैं। जोब व्हेन ही हर्ड दिस न्यूज ही बिकेम वेरी सैड। यानी अयूब जो है वो घबरा जाता है कि कैसे उसका एकदम सब कुछ नष्ट हो जाता है। इन द एंड इवन हिज बॉडी सफर्ड सो मच। उसकी जो बॉडी होती है उसमें सोर्स हो जाते हैं। ही रिसीव्ड सोर्स ऑन हिज बॉडी फ्रॉम हेड टू टो। उसकी बॉडी में छाले हो जाते हैं, उसके सर से लेकर पांव तक। वो परेशान हो जाता है कि ऐसा क्यों हो रहा है। His wife came and told him, "You curse God and die." उसकी वाइफ आती है और उसे कहती है कि तुमने सब कुछ खो दिया है और तुम खुदा को कर्स करो और तुम मर जाओ। Then Job kept a positive attitudes towards God. इन जोब अयूब का जो एटीट्यूड होता है खुदा की तरफ बहुत पॉजिटिव होता है। And he says, "Shall we receive only good from God and not evil?" यानी अयूब कहता है कि हम परमेश्वर से क्या सब कुछ अच्छी चीजें लें, अच्छी वस्तुएं लें, और जब बुरी वस्तुएं आए तो क्या हम वो ना लें। This was the attitude of Job. He was very faithful towards God and he kept right attitude towards God. His attitude was very positive. And Job used to say, "The Lord gave, the Lord took away, let his name be praised." यानी यहाँ अयूब कहता है, परमेश्वर ने दिया, परमेश्वर ने लिया, उसका नाम मुबारक हो। Even after so many sufferings, he kept on praising God. He never spoke against God. He never cursed God. यानी उसने कभी खुदा के खिलाफ नहीं बोला उसके साथ, जबकि सब कुछ बुरा हुआ, सब कुछ खो दिया, फिर भी उसने कभी गॉड के अगेंस्ट नहीं बोला। गॉड वॉज वेरी हैप्पी टू सी जॉब्स एटीट्यूड। परमेश्वर जॉब से बहुत खुश होते हैं और वो सब कुछ उसे दोबारा लौटाते हैं। गॉड गेव बैक एवरीथिंग टू जॉब इन डबल मेजर्स बिकॉज गॉड वॉज प्लीज्ड विद जॉब्स एटीट्यूड। अगर हम अयूब की बुक देखें, चैप्टर 42 वर्स 10 में लिखा है, वट एवर ही हैज लॉस्ट गॉड गिव हिम बैक इन डबल मेजर्स। जो कुछ उसने खोया था परमेश्वर ने उसे दुगना वापस किया। चैप्टर 42 सेज दैट ही रिसीव्ड थाउजेंड्स ऑफ एनिमल्स। उसके पास थाउजेंड्स ऑफ एनिमल्स होते हैं। उसका नाम रईसों में गिना जाता है। ही हैड 7 sons, 3 daughters, and he received everything back. God blessed him in double measures because he kept good attitude towards God. When I look back at my life in the recent past 5 months, some similar things happened with us also. अगर मैं अपनी लाइफ की तरफ देखूं तो हमारे साथ भी बीते महीनों में कुछ ऐसा ही हुआ। My father was suffering from a terrible sickness. He had a tumor in the intestine for which he was operated. And when he was discharged, we felt everything will be normal. मेरे फादर के इंटेस्टाइन में ट्यूमर होता है, जिसका ऑपरेशन होता है और वो डिस्चार्ज होते हैं, वो घर आ जाते हैं और हमें लगता है अब सब कुछ ठीक हो रहा है। After some time, I fell down in my working place. My ankle got broken. There was a crack in the ankle, and I got fracture. मेरे पैर में फ्रैक्चर हो जाता है, कुछ दिन बाद में गिर जाती हूँ और उसमें प्लास्टर लगता है 1.5 months का। वी ऑल
became very sad. Now my mother has to treat two patients. पहले मेरी मदर सिर्फ मेरे फादर की सेवा कर रही थी, अब उनको मेरी भी सेवा करनी थी. एक रूम में मेरे फादर होते हैं, दूसरे रूम में मैं होती हूँ. We even had to change our house because I and my father could not climb the stairs. हमें एक हाउस रेंट पे लेना पड़ता है. While we were trying to recover from all these things, one day my father became very ill. एक दिन मेरे फादर की तबीयत बहुत खराब हो जाती है. The sugar levels went very high. He was admitted. He was on ventilator and he had a cardiac arrest and he expired. यानी कुछ टाइम के बाद मेरे फादर की डेथ हो जाती है, उनको हार्ट अटैक होता है and he expired. We lost all hopes in God. यानी हमारी सारी उम्मीदें खत्म हो जाती हैं और हमें लगता है अब सब कुछ खत्म हो गया. We lost even our faith. We felt what has happened in our lives. During that time, once I was praying in my room. मैं एक दिन प्रेयर कर रही थी तो मैंने गॉड से पूछा कि ऐसा क्यों हुआ? Why I lost my father? Why we had to suffer so much? Why these things happened? Then my eyes went to the altar and I saw the cross there. यानी मेरी आंखें क्रॉस की तरफ जाती हैं ऑल्टर पे जहां मैंने इमेज देखी जीसस की. Then a thought came to my mind that even Christ had to suffer so much in his life, though he was sinless. यानी क्राइस्ट ने कभी कोई sin नहीं किया था लेकिन फिर भी उन्होंने बहुत कुछ सफर किया. And even Christ had to face death to go into heaven. यानी परमेश्वर ने भी मौत का सामना करा, उन्होंने भी मौत को रिसीव करा हेवन में जाने के लिए. Then who are we human beings? यानी हम ह्यूमन बींग्स कौन हैं? जब परमेश्वर ने भी मौत को सहा स्वर्ग तक पहुंचने के लिए, तो हम तो फिर ह्यूमन बींग्स हैं. When I thought all these things, when this thought came to my mind, a certain peace came to my heart and I started praying more and more. यानी हम सब खुदा में डबल प्रेयर करने लगे. We started praying more hard and we kept on coming close to God. Then I remember the verse that Job used to speak, that God gave, God took away, let his name be praised. यानी हम लोग अय्यूब की किताब पढ़ने लगे, जोब की बुक, जिसमें लिखा था कि परमेश्वर ने दिया, परमेश्वर ने लिया, उसका नाम मुबारक हो. और जैसे से हम लोग प्रेयर करते गए हमारे दिलो दिमाग पे शांति छा गई. जैसे कि जॉन की बुक में लिखा है चैप्टर 14 वर्स 27 में, पीस आई गिव यू, माई पीस आई गिव यू, नॉट एज द वर्ल्ड गिव, एज आई गिव. यानी जॉन की बुक में, यूहन्ना की बुक में जीसस कहते हैं कि मैं तुम्हें अपनी शांति देता हूँ, वैसे नहीं जैसे संसार देता है, बल्कि जैसे कि मैं तुम्हें देता हूँ. और ऐसी शांति हमें सिर्फ प्रार्थना से मिलती है, जब हम अपना सब कुछ परमेश्वर को समर्पित करते हैं. When we surrender to God, we receive a sudden peace in our hearts. There is another verse which is given in Bible in Philippians chapter 4 verse 7. It says, peace that surpasses all understanding will guard your heart and mind in Christ Jesus. यानी ऐसी शांति जो हर समझ से बाहर है, जो हर कल्पना से बाहर है, वो हमें परमेश्वर देता है और वो हमारे मन और दिमाग को सुरक्षित रखती है परमेश्वर में. ऐसी शांति हमें सिर्फ यीशु के चरणों में मिलती है. Things started changing in our life. और जैसे जैसे हम दुआ करते गए, प्रार्थना करते गए, सब चीज बदलने लग गई. A day came when my plaster was supposed to be cut. And I remember what the doctor had said. यानी डॉक्टर ने कहा था 1.5 महीने का प्लास्टर लगेगा, दोबारा एक्सरे होगा, अगर ठीक नहीं हुआ तो फिर से प्लास्टर लग सकता है, 2 months का, 2.5 months का. I was remembering all these things. I went to the doctor, got the x-ray done. यानी मेरा एक्सरे होता है and the doctor was surprised to see that the healing was very fast. यानी मेरी हीलिंग बहुत फास्ट होती है. And within 1 month, my crack was healed. And the doctor gave me the good news that I'm healed again. God healed me miraculously. Then I received a promotion in my job. यानी मेरे जॉब में भी प्रमोशन होता है और वहाँ मुझे दोबारा से बाइबल की वर्स याद आती है that I'm going to give you back all the locusts had eaten all these years. यानी परमेश्वर ने कहा है कि जो कुछ तुम्हारे साल टिड्डियाँ खा गई हैं वो मैं तुम्हें वापस लौटाऊंगा. Which means our God has got the ability to give us back in double measures. हमारा परमेश्वर हमें ब्लेसिंग्स देने वाला परमेश्वर है और वो क्षमता रखता है हमें ब्लेसिंग्स देने की. A beautiful verse is given in the Bible in the book of Ephesians chapter 3 verse 20 and 21. Here it says, God is able to do exceedingly abundantly above we even ask or think. यानी इफिसियों की बुक में चैप्टर 3 वर्स 20-21 में लिखा है कि हमारा परमेश्वर हमारी समझ से परे हमें ब्लेसिंग्स देता है. ऐसी ब्लेसिंग्स जो हम कल्पना भी नहीं कर सकते, जो हमारी कल्पना से बाहर होती हैं, उतना हमें परमेश्वर ब्लेस करता है. It is very easy to worship God in good times, but it is very difficult to worship God in the midst of sufferings. यानी जब हमारे आसपास सब कुछ अच्छा हो रहा होता है उस टाइम बहुत ईजी होता है गॉड को प्रेस करना. बट व्हेन थिंग्स आर नॉट गोइंग आवर वे, जब हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं होती, जब सफरिंग्स आती हैं, तो उस टाइम पे वर्शिप करना बहुत डिफिकल्ट होता है. इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू वर्शिप गॉड इन द मिड्स ऑफ सफरिंग्स. बट व्हेन वी लर्न टू वर्शिप गॉड इन द मिड्स ऑफ सफरिंग्स,
देन गॉड ब्लेसेस अस अबंडेंटली। यानी जब हम मुसीबत में होते हैं, सफरिंग्स में होते हैं, और जब हम अपना एटीट्यूड राइट रखते हैं, सही रखते हैं परमेश्वर की तरफ, जब हम परमेश्वर को हमेशा याद रखते हैं, उनको वर्शिप करते हैं, उनको प्रेस करते हैं, उनको थैंक्स करते हैं, देन गॉड ब्लेसेस अस अबंडेंटली बिकॉज आवर गॉड इज अ वंडर वर्कर, ही इज अ मिरेकल वर्कर, and he knows how to bless his children abundantly. And God has promised that he's going to restore everything that we have lost in double measures. Because our God is a good shepherd. A good shepherd laid down his life for his sheep. ऐसा जॉन के बुक में चैप्टर 10 वर्स 11 में लिखा है कि हमारा यीशु जो है वो हमारा अच्छा चरवाहा है, और अच्छा चरवाहा अपनी भेड़ों के लिए अपनी जान भी देता है। जैसे कि हमने ओल्ड टेस्टमेंट में देखा था, एक कैरेक्टर था डेविड यानी दाऊद का, जो कि एक चरवाहा था, और वो अपनी भेड़ों को बचाने के लिए जानवरों से भी लड़ता था, वो शेरों से, भालू से, सबसे लड़ता था। सिमिलरली आवर जीसस इज आवर गुड शेपर्ड, यानी हमारा जो यीशु है उसने भी हमारे लिए अपनी जान दी, हमें हमारे पापों से बचाने के लिए। एंड दैट्स व्हाई जीसस इज कॉल्ड द गुड शेपर्ड। एंड गॉड विल ब्लेस अस अबंडेंटली एज आई सेड, ही हु डिड नॉट स्पेयर हिज सन, हाउ मच ही विल गिव अस एवरीथिंग। यानी बाइबल कहती है रोमियो के बुक में चैप्टर 8 वर्स 32 में कि जिसने अपने इकलौता बेटा भी हमारे लिए दे दिया, वो हमें क्यों नहीं सब कुछ देगा। यानी परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना इकलौता बेटा दे दिया, वो क्यों नहीं हमें सारी ब्लेसिंग्स देगा। ही हु डिड नॉट स्पेयर हिज ओन सन, विल ही नॉट ब्लेस अस अबंडेंटली, इट इज रिटन इन रोमन्स चैप्टर 8 वर्स 32। एंड इट ऑल्सो सेज दैट नथिंग कैन सेपरेट अस फ्रॉम द लव ऑफ गॉड। यानी अगर हम रोमन्स की बुक में चैप्टर 8 वर्स 35 में देखें तो आगे चल के कहती है कि ऐसी दुनिया में कोई वस्तु नहीं बनी जो हमें परमेश्वर के प्रेम से अलग कर सके। Neither troubles, nor hardships, nor persecution, or famine, or nakedness, danger, sword, यानी चाहे मृत्यु है या जीवन है या परिस्थितियां हैं, परीक्षाएं हैं, मुसीबतें हैं, संकट हैं, चाहे गरीबी हो, बेहाली हो, तंगी हो, ऐसी कोई भी चीज़ नहीं बनी दुनिया में जो हमें परमेश्वर के प्रेम से अलग कर सके। चाहे परिस्थितियां कितनी भी खराब क्यों ना हो, we know how to cling to God and we know how to worship and praise God. And nothing can separate us from the love of God. No hardships can separate us from the love of God. Romans 8:28 says that all things work together for the good of those who have been called according to his purpose. यानी रोमियो की बुक चैप्टर 8 वर्स 28 में कहती है कि सारी बातें मिलकर भलाई उत्पन्न करती हैं उन लोगों के लिए जो परमेश्वर के बुलाए गए हैं। So my dear friends, today I'm going to encourage all of you. I would like to encourage each one of you to keep a right attitude towards God. यानी जैसा अय्यूब का एटीट्यूड था, हमें वैसा ही एटीट्यूड रखना चाहिए। चाहे हमारी जिंदगी में कितनी भी बुरी परिस्थितियां आए, कितनी भी विपरीत परिस्थितियां आए, बुरी संकट आए, कुछ भी आए, लेकिन हमारा एटीट्यूड गॉड में पॉजिटिव होना चाहिए। वी शुड कीप अ राइट एटीट्यूड टुवर्ड्स गॉड, वी शुड कीप आवर फेथ अलाइव इन गॉड, and we should worship and praise God in difficult times. Then God is going to bless us abundantly. I would like to pray for all of you. Let us bow our heads in prayer. God Almighty, we come before you with our prayers. We pray for all the viewers who are watching this video. Bless them abundantly, God. Give them the desires of their heart. Keep them away from all trouble and sickness. No matter how many troubles, hardship, or sickness they are facing in their lives, God Almighty, give them all the blessings back in double measures. Help them to keep a right attitude towards you. Help them to keep their faith alive in God. Help them to worship you, to praise you, to thank you, even in the midst of sufferings. And as you have promised in Bible, we know that you're going to bless each one with double measure of blessings. We ask this prayer in the mighty name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. I hope you are blessed by listening to this message. Stay blessed. Take care. God bless you. Bye-bye.